Jai.
Shri Shri Gaurvitai ki jai. Shri Shri Nityananda Rama ki jai. Shri Nityananda Trayodashi Mahotsav ki jai. Nitai Gaur Premanande Hari Bol. Samaveda Bhakta Vrinda ki jai. Samaveda Bhakta Vrinda ki jai. Samaveda Bhakta Vrinda ki jai. Shri Shri Guru Gauranga ki jai. Om Ajnana Timirandasya Jnananya Shadaya Chakshurum Vitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Kadati Sarpadantikam Vandeham Shri Guru, Shri Yuta Padakamalam, Shri Guru Vaishnavascha, Shri Rupam Sagrajatam, Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam, Sadvaitam Savadhutam, Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam, Shri Radha Krishna Padam, Sahagana Lalita Shri Vishakhanitamscha Namo Vishnupadaya Krishna Preshtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavati Paschatya Deshatarine Mukham karoti vachalam pangum langhaya dhegirim yatripatamaham vande shri gurum dhinatarinam vancha kalpataru vyascha kripasindho bhevacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha namo mahavaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Name Gaurakshe Namaha Pancha Tattvatmakam Krishna Bhakta Rupa Svarupakam Bhaktavataram Bhaktakhyam Namami Bhakta Shaktikam Aradhyo Bhagavan Vrajeshatanayas Taddhama Vrindavanam Ramyakachitupasanavrajavato Vargenaya Kalpita Srimad Bhagavatam Pramanamalam Premapumato Mahan Shri Chaitanya Mahaprabhor Matamidam Tatradharama Paraha He Krishna Karuna Sindho Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Vaishnava Chandra Jaya Gaura
सबका नित्यानंद त्रयोदशी इस महोत्सव पर श्री श्री राधा गोकुलानंद में मंदिर में हार्दिक स्वागत है। नित्यानंद प्रभु का जन्मदिन है। नित्यानंद प्रभु स्वयं श्री बलराम है। श्री चैतन्य महाप्रभु स्वयं श्री कृष्ण है। जिस तरह से श्री कृष्ण और बलराम साथ में प्रकट होते हैं और साथ में लीला करते हैं, वैसे ही श्री चैतन्य महाप्रभु जब प्रकट होते हैं तो नित्यानंद प्रभु भी प्रकट होते हैं। कृष्ण बलराम प्रकट हुए थे लगभग 5000 वर्ष पूर्व द्वापर युग के अंत में, और श्री चैतन्य महाप्रभु और श्री नित्यानंद प्रभु कलयुग में प्रकट हुए लगभग 500 वर्ष पूर्व। वैसे ये जोड़ी समय समय पर प्रकट होती है। जब भगवान श्री राम के रूप में आए तो वही बलराम वही नित्यानंद प्रभु लक्ष्मण के रूप में आए। तो कलयुग में जो इनका अवतार है ये बहुत ही विशेष है। ये दोनों ही एक बहुत ही विशेष कार्य को संपन्न करने के लिए प्रकट हुए हैं। वो एक ऐसी चीज जगत के बद्ध जीवों को देने के लिए आए हैं जो कि पहले बहुत बहुत लंबे समय तक विरला ही किसी अवतार ने दिया था। ऐसे नमो ऐसे बहुत ही उदार अवतार भगवान के और कहीं नहीं मिलते हैं, जैसे कि श्री चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु। नमो महावदान्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौर विषे नमः। तो श्री चैतन्य महाप्रभु हरिनाम संकीर्तन के द्वारा वृंदावन के उस कृष्ण प्रेम को बांटने के लिए आए हैं सहज रूप से, जिसको सत्ययुग त्रेता युग द्वापर युग में भी प्राप्त करना बहुत मुश्किल होता था। और पूर्व युगों में भगवत प्राप्ति के लिए बहुत तपस्या करनी पड़ती। सत्ययुग में हजारों वर्षों तक वन में जाके तपस्या करने की आवश्यकता थी, परंतु आज हम इस कलयुग में केवल हरिनाम संकीर्तन के द्वारा भगवत प्रेम प्राप्त कर सकते हैं। दूसरी बात, आज तक जितने भी अवतार हुए उन्होंने जब भगवत प्रेम या भगवत साक्षात्कार के मार्ग के बारे में उपदेश दिया, शिक्षण दिया सारे समाज को, तो वे ऐसे भगवत प्रेम था जिसमें एक ऐसे भाव का मिश्रण था जिसमें कि भक्त भगवान को भगवान समझते थे, और इसलिए एक ऐश्वर्यपूर्ण भक्ति होती थी। परंतु वृंदावन का प्रेम बहुत ही विशेष इसलिए है कि वृंदावन के निवासी भगवान कृष्ण को भगवान नहीं मानते हैं, और यदि वो जानते भी हैं तो इसकी कोई परवाह नहीं करते, क्योंकि उनका जो संबंध है भगवान श्री कृष्ण के साथ वो इतना मीठा है, इतना मधुर और निकट है कि भगवान श्री कृष्ण का जो तात्विक स्वरूप है वो इसमें हस्तक्षेप नहीं करता है।
वृंदावन में वृंदावन के निवासी श्री कृष्ण को केवल अपना मित्र मानते हैं, अपना पुत्र मानते हैं, अपना प्रेमी मानते हैं, परंतु वृंदावन में कोई इस कारण से श्री कृष्ण की उपासना नहीं करते हैं कि कृष्ण भगवान है, तो इसलिए उनका प्रेम इतना मधुर होता है। तो अन्य जितने भी अवतार हुए हैं इतिहास में, और बहुत सारे अवतार हुए हैं, इनकी गणना नहीं की जा सकती है, तो इन सारे अवतारों ने भगवान नारायण और इनके जो विविध रूप हैं उनके प्रति वैकुंठ भाव में, ऐश्वर्य भाव में प्रेम प्रदान किया। परंतु केवल चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु हैं जिन्होंने कि ये वृंदावन के बहुत ही मधुर भाव में भक्तों को कृष्ण प्रेम प्रदान किया। बहुत ही विशेष बात है। तो श्री चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु, ऐसे कविराज गोस्वामी कहते हैं, सूरज और चांद के समान है। वंदे श्री कृष्ण चैतन्य नित्यानंदौ सहोदितौ गौरोदये पुष्पवंतौ चित्रौ संदौ तमोनुदौ। मैं उन दोनों का, दोनों भगवानों का नमन करता हूं जो कि सूर्य और चंद्र के समान गौड़ देश में उदित हुए हैं। गौड़ उदय पुष्पवंतो चित्र संदो, और बहुत विशेष उपकार, बहुत विशेष कोई वरदान देने के लिए आए हैं जनता के ऊपर। तमोनुदो, और उनके अज्ञान का अंधकार नष्ट करने आए हैं। अब हम जानते हैं कि हमारे लिए प्रतिदिन सूर्योदय होता है, चंद्रोदय होता है, और सूर्योदय सूर्यास्त चंद्रास्त भी होता है। परंतु क्या इसका मतलब है कि सूर्य और चंद्र वास्तव में उदित होते हैं? नहीं, सूर्य और चंद्र अपनी जगह में हैं, पहले से भी थे और बहुत लंबे समय तक रहेंगे। परंतु हमें ऐसे प्रतीत होता है कि सूर्योदय हुआ है, चंद्रोदय हुआ है, अब सूर्यास्त हो गया है। वो केवल हमारे दृष्टिकोण की बात है। तो ठीक उसी से हमें जानना चाहिए कि जिस प्रकार से श्री कृष्ण 5000 वर्ष प्रकट हुए तो वो भी सूर्य के समान प्रकट हुए। इसका मतलब ये है कि उनका अस्तित्व इस भौतिक सृष्टि के परे उनके धाम में सदा स्वरूपी है। भगवान हमेशा अपने धाम में निवास करते हैं, गोलोक वृंदावन में, और समय समय पर वो यहां प्रकट होते हैं। ठीक उसी प्रकार से श्री चैतन्य महाप्रभु और श्री नित्यानंद प्रभु का भी एक स्थान है, उनका भी एक धाम है वैकुंठ जगत में, और समय समय पर वो यहाँ इस भौतिक जगत में आते हैं, ये बहुत विशेष वरदान प्रदान करने के लिए। अब जब आए हैं दोनों श्री चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु, तो मनुष्य समाज में प्रकट हुए। ऐसे प्रतीत हुआ कि ये भी दोनों मनुष्य ही हैं। परंतु यदि भगवान मनुष्य समाज में प्रकट हो जाएं, पशु समाज में, पक्षी समाज में, जलचर प्राणियों के समाज में प्रकट हो जाएं, और इन समस्त प्रकार के समाजों में भगवान प्रकट हो चुके हैं और होते हैं, फिर भी वो उस योनि के नहीं होते, वो सदैव भगवान ही होते हैं। सदैव सर्वदा भगवान भगवान ही रहते हैं, भले वो किसी भी समाज में, किसी भी योनि में प्रकट क्यों ना हो। तो चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु जब आते हैं तो अकेले नहीं आते। जैसे कोई बड़ा व्यक्ति है, प्रधानमंत्री हो, कोई राजा हो, वो जब कहीं जाते हैं तो उनके साथ में कितने सारे लोग रहते हैं, उनके सहायक रहते हैं, सुरक्षा के सदस्य रहते हैं। आजकल तो बहुत जरूरी है सुरक्षा के सदस्यों को, अधिकारी व्यक्तियों को साथ में रहना।
तो उसी तरह से जब भगवान प्रकट होते हैं तो उनके साथ भी उनके पार्षद आते हैं। तो चैतन्य महाप्रभु के बारे में श्रीमद् भागवत में कहा गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है, बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है, कृष्ण वर्णम तुषा कृष्णम सांगो पांगास्त्र पार्षदम यज्ञ संकीर्तन प्राये यजंति सुमेधसः। अभी इस कलयुग में एक विशेष अवतार हैं और वो अवतार क्या करेंगे, कृष्ण वर्णम, ये कृष्ण और ण ये जो दो अक्षर हैं उनका उसको बारंबार दोहराते रहेंगे, अर्थात भगवान श्री कृष्ण का नाम संकीर्तन करेंगे। त्रिशा अकृष्णम, जब वृंदावन मथुरा में प्रकट हुए भगवान श्री कृष्ण तो उनके शरीर की कांति रंग सांवला था, वर्षा के मौसम के घने बादल के रंग के समान उनकी कांति थी, परंतु इस समय जब आएंगे कलयुग में तो उनका रंग अकृष्ण रहेगा। कृष्ण का और एक अर्थ होता है काला या सांवला। तो श्री कृष्ण जब मथुरा में प्रकट हुए थे, वृंदावन में थे, तो उनका रंग सांवला था, परंतु इस समय जब आएंगे कृष्ण कृष्ण ऐसे उच्चारण करते हुए भगवान का नाम, तो उनके शरीर की कांति अकृष्ण होगी, मतलब काले सांवले रंग के नहीं होंगे वो, बल्कि बहुत ही सुंदर उनका एक पिघले हुए सोने का रंग रहेगा। भगवान श्री कृष्ण का सांवला रंग भी बहुत सुंदर है और पिघले हुए सोने का रंग वो भी सुंदर है, भगवान के संबंध में जो भी कुछ है वो सुंदर है। तो कृष्ण वर्णम तुषा कृष्ण स अंग उप अंग अस्त्र पार्षदम। तो वो आते हैं, सह अकेले नहीं आते, किनके साथ आते हैं, अंग जो उनके बहुत ही निकट के उनके साथी हैं उनके साथ आते हैं, उप अंग जो उनके सेवक हैं उनके साथ में आते हैं, अस्त्र जो उनके अस्त्र हैं उनके साथ में आते हैं, पार्षद उनके जो पार्षद हैं उनके साथ में आते हैं, सांगो पांग अस्त्र पार्षदम यज्ञ ही संकीर्तन प्राय, और संकीर्तन यज्ञ का उद्घाटन करते हैं और अपने आप भी इसका आचरण करके सारी दुनिया को सिखाते हैं कि इस कलयुग में कृष्ण प्रेम कृष्ण भक्ति किस तरह हरि नाम संकीर्तन करके प्राप्त की जा सकती है। यजंति ही सुमेध सह, जो सुमेध हैं, मेध अर्थात बुद्धि, सु मतलब अच्छा, तो सुमेध कौन होता है, जो बहुत बुद्धिमान व्यक्ति है। तो जो इस कलयुग में बुद्धिमान लोग होते हैं वो यजंती, वो उपासना करते हैं किन की, इस भगवत रूप की, जो कि कृष्ण कृष्ण कह के प्रकट होते हैं, संकीर्तन यज्ञ का उद्घाटन करते हैं सारे विश्व में। तो ये हैं श्री चैतन्य महाप्रभु। तो स अंग, अंग अर्थात उनके निकट के, सबसे निकट के पार्षद। तो जैसे निकट के पार्षद कृष्ण के बलराम है सर्वप्रथम, उसी तरह से गौर लीला में निकट के पार्षद श्री चैतन्य महाप्रभु के हैं नित्यानंद प्रभु। जैसे श्री कृष्ण भगवद गीता में कहते हैं, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। तो जब भी धर्म की ग्लानि होती है, जब अधर्म की वृद्धि होती है, तो मैं युग युग में ऐसे प्रकट होता हूं। तो आके फिर वो धर्म की स्थापना करते हैं, धर्म संस्थापनार्थाय संभवाम युगे युगे। तो इस समय भी चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु इस कलयुग के युग धर्म को स्थापित करने आए हैं और आए थे 500 वर्ष पूर्व। और इस कलयुग का युग धर्म क्या है, हरि नाम संकीर्तन। तो नाम संकीर्तन करके उन्होंने कलयुग को लोगों को बताया कि कितना आसान है, कितना सुलभ है भगवत प्राप्ति करना, जंगल में जाने की आवश्यकता नहीं,
हिमालय में जाने की आवश्यकता नहीं, संन्यास लेने की आवश्यकता नहीं, बहुत बड़ा पंडित आदि विद्वान होने की आवश्यकता नहीं, बहुत ऐश्वर्यशाली भगवान के बड़े बड़े मंदिरों में उपासना करने की आवश्यकता नहीं, बड़े बड़े यज्ञ संपन्न करने की आवश्यकता नहीं, बहुत इधर उधर के वैदिक मंत्रों का उच्चारण करने की आवश्यकता नहीं, केवल हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, बस इस महामंत्र का कीर्तन और जप करके हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। बस यही इनका एक उद्देश्य है, यही उनका आंदोलन है, इतना सरल है इनका आंदोलन। चैतन्य महाप्रभु का जन्म मायापुर में हुआ, नवद्वीप में, आज जो बंगाल में है। नित्यानंद प्रभु का जन्म भी बंगाल में ही हुआ, एक चक्र नाम के गांव में, जो कि बीरभूम जिले में है, बर्दवान शहर के पास में। उस स्थान को राढ़ देश कहते हैं, राढ़ देश अर्थात वो स्थान जहां गंगा नदी नहीं बहती है। उनके पिता का नाम था हड़ाई पंडित ओझा और उनकी माता का नाम था पद्मावती, तो दोनों ही बहुत ही पुण्यवान व्यक्ति थे, भगवान कृष्ण के भक्त थे। यदि वो इतने अच्छे भक्त नहीं हुए होते तो क्या भगवान बलराम उनके पुत्र बन के आते? नहीं। तो जब नित्यानंद प्रभु प्रकट हुए वहां पर, तो उस स्थान की ख्याति बढ़ गई, वहां पे कृष्ण भक्ति अपने आप फैलने लगी। उनके जन्म मात्र से अपने बचपन में ही वो अपने मित्रों के साथ खेलते थे, परंतु साधारण बच्चे जैसे खेल खेलते हैं वैसे नहीं। साधारण बच्चे या वहां खेल करते हैं, कुछ इतने सारे साधारण खेल संसार के खेल खेलते हैं, परंतु नित्यानंद प्रभु, और उनका नाम बचपन से नित्यानंद था तो निताई बुलाते थे, तो निताई केवल कृष्ण लीला और भगवत लीला के खेल खेलते थे। सारे बच्चों को इकट्ठा करके वो लोग नाटक करते थे, कभी कोई राम बन जाते तो कोई रावण बन जाता, कोई हनुमान बन जाता, इस और फिर राम लीला, कभी कृष्ण लीला, कभी वराहदेव की लीला, इस तरह से भगवान की लीलाएं वो ऐसे खेल खेलते थे। ऐसे बाकी जो खेल हैं जो बच्चे करते हैं उनमें रुचि नहीं लेते थे, और सारे लोग आश्चर्यचकित हो जाते थे। कभी कभी वो इन खेलों में ऐसे कोई बातें कहते थे जो कि कोई शास्त्र में था नहीं, और सब लोग पूछते थे, बड़े लोग पूछते थे कि अरे तुमने ये बात कहां से सुनी रामलीला की या कृष्ण लीला की, तो वो बताते थे मैं था ना वहां पे, मुझे पता है। तो ये सोचते थे कि ये छोटे बच्चे का बड़बड़ाना है, छोटे बच्चे तो कुछ भी बोल लेते हैं। एक बार ऐसे हुआ कि जब लीला चल रही थी तो वो बेहोश होकर गिर पड़े, हनुमान की लीला कर रहे थे, और जबकि वो संजीवनी बूटी लाने के लिए गए थे, कभी लक्ष्मण को जब अब इंद्रजीत ने हमला किया, आक्रमण किया, तो उस समय भी वो कैसे बेहोश होकर गिर पड़े थे, तो उस समय जब बेहोश होकर गिर पड़े तो सारे उनके जो मित्र थे और बड़े लोग भी आ गए, सब बहुत भयभीत हो गए। फिर से वो जागे और सभी लोग जानने लगे कि ये बच्चा बहुत ही अद्भुत है, ये कोई साधारण बच्चा नहीं है। जब नित्यानंद प्रभु की आयु लगभग 12 वर्ष की हुई थी, तो उनके घर में एक सन्यासी आए। अब ये सन्यासी का नाम क्या था, इनका परिचय क्या था, इसके बारे में निश्चित जानकारी नहीं है। कोई लोग कहते हैं कि ये माधवेंद्रपुरी थे, जो कि ईश्वरपुरी के गुरु थे, और ईश्वरपुरी चैतन्य महाप्रभु के गुरु थे। तो कोई कहते हैं कि ये माधवेंद्रपुर थे, कोई कहते हैं नहीं, कोई दूसरे थे। खैर जो भी हो, जब ये सन्यासी आए तो जब जैसे ही उन्होंने इस बच्चे को देखा, वो समझ गए ये साधारण बच्चा नहीं है।
तो उन्होंने सोचा कि मैं इस बच्चे को साथ में ले जाना चाहता हूँ। तो उन्होंने हरहर पंडित से पूछा कि मैं भिक्षा मांगने के लिए आपके यहाँ आया हूँ। तो हरहर पंडित एक ब्राह्मण थे, बहुत एक पुण्यवान व्यक्ति थे, धर्मज्ञ थे, जानते थे कि जब कोई सन्यासी घर में आते हैं तो कुछ दक्षिणा भिक्षा देनी चाहिए। भिक्षा तो उन्होंने दी थी, प्रसाद आदि दिया था, लेकिन अब ये सामने से पूछ रहे हैं कि हमें कोई भिक्षा चाहिए, वो क्या सेवा कर सकते हैं। तो उस सन्यासी ने कहा, मुझे आपका पुत्र चाहिए। क्यों? क्योंकि ऐसे प्रथा है कि एक सन्यासी के साथ में कोई ब्रह्मचारी होना चाहिए। तो सन्यासी जब भ्रमण करता है, तीर्थ यात्रा में जाता है, तो साथ साथ में ब्रह्मचारी का होना आवश्यक है। तो इस बहाने उन्होंने हरहर पंडित से ऐसे निवेदन किया। उधर हरहर पंडित ने जब ये बात सुनी तो ऐसे लगा कि कोई वज्र का प्रहार हो गया उनके हृदय में। उनकी दशा वही हुई जो दशरथ महाराज की हुई थी, जबकि विश्वामित्र मुनि उनके दरबार में आए थे और उन्होंने निवेदन किया था महाराज दशरथ से कि हमारे आश्रम में कई राक्षस ऐसे हैं जो हमें हैरान कर रहे हैं, तो कृपया राम और लक्ष्मण को मेरे साथ में भेजिए ताकि वो इन राक्षसों का वध कर सकें और हम सब ऋषि मुनियों के लिए एक शांत वातावरण का निर्माण कर सकें। वैसे विश्वामित्र मुनि तो सक्षम थे उन राक्षसों का वध करने के लिए, परंतु वो तो एक ऋषि के रूप में थे और राक्षसों का वध आदि करना ये तो क्षत्रियों की बात होती है। और दूसरी बात, विश्वामित्र मुनि चाहते थे कि श्री राम और श्री लक्ष्मण की ख्याति सब जगह पढ़े, सबको पता चले, उनका गुण गौरव हो। तो दशरथ महाराज तो बेहोश होकर गिर पड़े। बहुत प्रार्थना उन्होंने की, निवेदन किया कि मैं स्वयं आऊंगा, मेरी सारी सेना को भेजूंगा, लेकिन ये तो लड़के बहुत छोटे बच्चे हैं, अभी तक परिपक्व नहीं हुए हैं, तो इनको कृपया मत ले जाइए। मैं सब कुछ देने के लिए तैयार हूँ आपको, लेकिन इनको मत ले जाइए। परंतु विश्वामित्र मुनि ने बात नहीं मानी। तो वशिष्ठ मुनि के कहने पर फिर दशरथ महाराज बहुत ही कठिनाई से मान गए और फिर राम और लक्ष्मण विश्वामित्र मुनि के साथ में गए। जो दशा दशरथ मुनि महाराज की हुई थी, वही दशा हरहर पंडित की हुई। वैसे अंततः उन्होंने मान लिया, क्योंकि उस जमाने में भारत में लोग थोड़े धार्मिक हुआ करते थे, खास करके इस तरह के ब्राह्मण थे। आजकल तो ऐसा संभव नहीं है। आजकल कोई जाके किसी के घर में पूछेगा कोई सन्यासी कि आपका बेटा चाहिए, तो तुरंत करेंगे एंट्री, क्या बात कर रहे हो, क्या बोल रहे हो, क्या पूछ रहे हो। इसलिए लोग सन्यासी घर में बुलाना घबराते हैं, कुछ मांग लेगा, हर घर में डर रहता है कि क्या जाके पूछे, और पूछेगा भी तो देने के लिए तैयार नहीं होते हैं। तो काफी समय बदल गया, 500 सालों में परिवर्तन बहुत हो गया है। तो खैर, बड़े भारी हृदय से अपने पुत्र को उन्होंने उस सन्यासी के हवाले कर दिया। और ऐसे बताया जाता है कि हरहर पंडित प्राय पागल के समान हो गए विरह में अपने पुत्र के, क्योंकि जिस बच्चे को वो अपना पुत्र मानते थे वो कोई साधारण बच्चा तो नहीं था ना। इसलिए जब आसक्ति हो गई और भगवान के प्रति जो अपने पुत्र के रूप में आया है, तो विरह उनके लिए उनकी सहन शक्ति के बाहर हो गया, वो प्राय पागल के समान हो गए। उधर भ्रमण करते रहे नित्यानंद प्रभु निताई उस सन्यासी के साथ में। लगभग ऐसे 20 साल उन्होंने भ्रमण किया, अलग अलग तीर्थ स्थानों में गए, सारे भारत में, उत्तर से लेकर दक्षिण, पश्चिम से लेकर पूर्व तक, महत्वपूर्ण जितने भी तीर्थ स्थान है सब जगह नित्यानंद प्रभु गए। ऐसे भी बताया जाता है कि कहीं ना कहीं कभी तो नित्यानंद प्रभु मिले थे माधवेंद्रपुरी से। यदि वो सन्यासी माधवेंद्रपुरी नहीं भी थे तो कहीं तो दर्शन माधवेंद्रपुरी का हुआ। और जब वो दर्शन हुआ
तो माधवेंद्र पुरी के प्रभाव में नित्यानंद प्रभु भी एक भावपूर्ण कृष्ण प्रेम के भंडार बन गए और जहां भी वो जाते कृष्ण प्रेम को फैलाते जाते। और ऐसे बहुत समय बीत गया। फिर एक बार वो स्मरण करने लगे, अरे मैं तो स्वयं बलराम हूं, अभी मैं निताय के रूप में आया हूं, यहां मेरा एक कोई कार्य है जिसको संपन्न करना है, तो मैं बलराम हूं तो कृष्ण भी होने चाहिए, कहां है कृष्ण, पता नहीं कहां है कृष्ण। तो जब वो वृंदावन में थे तो सारे ब्रजवासियों को पूछ रहे थे, कृष्ण कहाँ है, कृष्ण कहाँ है, किसी से उत्तर नहीं मिला। फिर वही श्री कृष्ण एक व्यक्ति के रूप में आए, मनुष्य के रूप में, कहा वृंदावन में नहीं मिलेंगे, अब वो प्रकट हुए हैं नवद्वीप में, तो वहां जाइए। तो उस समय नित्यानंद प्रभु को पता चला कि अभी श्री चैतन्य महाप्रभु प्रकट हो गए हैं, और फिर वो वहां से निकल पड़े और नवद्वीप आ गए चलते चलते चलते। तो वैसे दोनों नित्यानंद प्रभु और महाप्रभु के आयु में काफी अंतर थी, अंतर था। नित्यानंद प्रभु लगभग, ऐसे कहा जाता है एक जगह, लगभग 12 वर्षों से चैतन्य महाप्रभु की तुलना में बड़े थे। तो खैर, अभी जब नित्यानंद प्रभु आए नवद्वीप में, तो सीधा वो जाके चैतन्य महाप्रभु को ढूंढने नहीं लगे, उनको पता चला कि नवद्वीप में है मायापुर में। वो एक भक्त के घर में रहने लगे जिनका नाम था नंदन आचार्य। तो उस समय उन्होंने कहा नंदन आचार्य से कि मैं कहीं नहीं जाऊंगा, अब देखते हैं कि कृष्ण की क्या योजना है, उनकी क्या इच्छा है। और वैसे ही बैठे रहे। अगले दिन सुबह चैतन्य महाप्रभु ने अपने भक्तों को बुलाया। इस दौरान हुआ ये था कि कई वर्षों पहले चैतन्य महाप्रभु, जिनका नाम निमाय पंडित था, उनके अंदर ऐसा एक अद्भुत परिवर्तन हो गया था जिसको देखकर सारे नवद्वीप के निवासी विस्मित हो गए थे। वो समझ नहीं पा रहे थे कि वो निमाय पंडित, जो कि पहले एक व्याकरण आदि के शिक्षक हुआ करते थे, जो सारे वैष्णवों का, भक्तों का मजाक उड़ाया करते थे, जो इस तरह से वाद तर्क में बहुत रुचि लेते थे, आज वो इतने बहुत ही कृष्ण प्रेम में अभी डूब रहे हैं, ऐसे व्यक्ति बन गए, कृष्ण प्रेम के समुद्र में तैरने वाले व्यक्ति बन गए, सब जगह वो कृष्ण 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 ही कह रहे हैं। तो जब चैतन्य महाप्रभु का ये परिवर्तन हुआ, वो गया में हुआ था, अपने पिता श्री जगन्नाथ मिश्र के श्राद्ध के निमित्त वो वहां पर गए, परंतु वहां अपने पिता ईश्वरपुरी से मिले, उनसे अपने गुरु ईश्वरपुरी से मिले, उनसे दीक्षा प्राप्त की, और उस दीक्षा के बाद में ऐसा परिवर्तन हो गया कि वो केवल हरिनाम संकीर्तन करते रहे। और शीघ्र ही उनके पास, उनके साथ में बहुत सारे लोग इकट्ठे हो गए, जो उनके तरह उनके शरण में आए, वो सब शुद्ध भक्त बन गए। नवद्वीप में वैसे तो स्मार्त ब्राह्मणों की बहुत अधिक संख्या थी, जो वैष्णव ब्राह्मण है, जो भगवान कृष्ण के भक्त हैं, उनकी संख्या बहुत कम थी। तो फिर भी कई भक्त जुड़ गए महाप्रभु के साथ में। और श्रीवास ठाकुर, जो उनके भक्त थे, जो नारद मुनि के अवतार हैं, वह प्रतिदिन श्री चैतन्य महाप्रभु कीर्तन करते थे। तो श्रीवास ठाकुर थे और अद्वैत आचार्य भी थे। अद्वैत आचार्य महाविष्णु के अवतार थे। और कई ऐसे शुद्ध भक्त जुड़ गए। बाद में हरिदास ठाकुर भी आए। अद्वैत आचार्य और हरिदास ठाकुर बड़े मित्र थे। हरिदास ठाकुर इतने महान भक्त थे, यद्यपि उनका जन्म एक मुसलमान परिवार में हुआ था, फिर भी जन्म से ही उनको एक स्वाभाविक आकर्षण
श्री कृष्ण के प्रति था और विशेष रूप से भगवान कृष्ण के नामों का जप और कीर्तन वो सतत करते रहते थे। इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु ने उनको पदवी दी नामाचार्य। तो ये सब इकट्ठे हो गए और महाप्रभु संकीर्तन तो करते थे परंतु बाहर जाके नहीं करते थे, केवल श्रीवास ठाकुर के घर में करते थे। और भक्त लोग सोचा करते थे कि इतनी कृपा अभी श्री चैतन्य महाप्रभु हम सब पे कर रहे हैं तो सारी दुनिया पे कृपा क्यों नहीं कर रहे हैं, केवल हम थोड़े भक्तों के साथ में मिलके हम लोग श्रीवास ठाकुर के घर में कीर्तन करते हैं परंतु सारी दुनिया के ऊपर कृपा कब बरसाएंगे। वो जब नित्यानंद प्रभु नवद्वीप आए और जब वो मिले चैतन्य महाप्रभु से और जब वो हरिनाम संकीर्तन करने लगे उनके साथ में, तब भक्तों को उत्तर मिला उनके संशय का। और उत्तर क्या था कि इसके पहले कि श्री चैतन्य महाप्रभु अपने अवतार के मूल उद्देश्य को प्रारंभ करते वो नित्यानंद प्रभु की राह देख रहे थे। नित्यानंद प्रभु के आने के बाद फिर उनका जो भक्त समाज है वो संपूर्ण हुआ। नित्यानंद प्रभु के बिना भक्त समाज अधूरा था, अपूर्ण था। तो उस समय वैसे भी श्री चैतन्य महाप्रभु प्रतिदिन अपने भक्तों के साथ मिलते थे, दिन भर कीर्तन करना, कृष्ण कथा करना, बड़े भाव विभोर अवस्था में श्री चैतन्य महाप्रभु रहा करते थे। और कभी कभी अन्य लोगों को पता नहीं चलता था कि इनकी दशा क्या है। ऐसे अब प्रेमावेश में आके कभी वो अपने वक्षस्थल को फाड़ने का प्रयास करते, क्योंकि एक बार जब उन्होंने गदाधर पंडित से पूछा कि कृष्ण कहाँ है, कृष्ण कहाँ है, तो गदाधर पंडित ने उनको सांत्वना देने का प्रयास करते हुए कहा कि अरे निमाई, श्री कृष्ण तो तुम्हारे हृदय में है, हृदय में है, तो मैं देखना चाहता हूँ। तो अपना हृदय फाड़ने लगे। तो बड़े फिर मुश्किल से गदाधर पंडित ने उनको शांत किया और सची माता जो कि निमाई पंडित की माता थी उन्होंने वो ये देखा और बहुत प्रसन्न हुई और कहा कि गदाधर तुम बहुत समझदार लड़के हो, तुम ही मेरे निमाई को संभाल सकते हो, नहीं तो पता नहीं क्या हो जाता है इसको। जो लोग पुण्यवान थे, जो भक्त थे, वो निमाई पंडित के भाव को, उनके कीर्तन के कार्यों को समझते थे। परंतु ऐसे कोई स्मार्त आदि व्यक्ति थे जिनको शास्त्रों का सही ज्ञान नहीं था, केवल नाम के वास्ते ब्राह्मण थे। वो वेदों के मंत्र आदि बोल देते थे, पूजा पाठ कुछ कर लेते थे, परंतु उपासना करते भी थे तो केवल चंडी, काली, दुर्गा और ऐसे कभी मांस कुछ अर्पण किया, कभी शराब अर्पण किया, ऐसे तामसिक पूजा करना, अधिक ज्यादा से ज्यादा कोई कर्मकांडी ऐसे हुआ करते थे। तो उनको भक्ति क्या है कुछ अंदाज नहीं था, कुछ कल्पना नहीं थी उनके मन में। और जब उन्होंने देखा कि ये हरिनाम संकीर्तन शुरू हो गया है तो उनको बड़ा गुस्सा आता। अरे दिन भर चीखते हैं हरे कृष्ण बोल के चीख रहे हैं, रात को हमारा नींद खराब कर रहे हैं ये लोग, शायद इनको पेट भर के भोजन नहीं मिलता इसलिए भूख के कारण बहुत चिल्लाते हैं रात भर। तो ऐसे तरह तरह के टीकाएं करने लगे कई लोग, गिने चुने जो लोग थे, निमाय पंडित की निंदा करने लगे कि ये लड़का पागल हो गया है, शायद वात की बीमारी इतनी बढ़ गई कि इसके दिमाग में चढ़ के वो पागल हो गया और बाकी लोगों को भी पागल कर रहा है नवद्वीप में। लेकिन थोड़े थे जो उनके पक्ष में थे, तो खैर ये वातावरण था जब नित्यानंद प्रभु नवद्वीप में आए। तो नित्यानंद प्रभु तो बने रहे नंदनाचार्य के घर में। उधर श्री चैतन्य महाप्रभु ने अगले दिन सुबह अपने भक्तों को साथ में बुलाया और कहा कि अरे देखो, कल रात को मुझे एक स्वप्न आया। स्वप्न में मैंने क्या देखा, मैंने देखा कि बहुत विशाल रथ है
जिसके ऊपर एक ताल ध्वज है। ताल ध्वज का रथ किसका होता है? बलराम जी का होता है। और उस रथ में बहुत ही महान तेजस्वी व्यक्ति बैठे हैं, वो है बलराम, और वो आए हैं यहाँ पर, तो मैं उनको मिलना चाहता हूँ। तो आप सब जाओ, ढूंढ निकालो वो कहाँ पे हैं। इसी गांव में, नवद्वीप में आए हैं वो। तो भक्तों को इसका महत्व तो पता नहीं चला, सोचा ये स्वप्न है महाप्रभु का। ऐसे ढूंढने यहाँ वहां गए, फिर वापस आए कि नहीं मिले हमें कोई। तो फिर निमाई पंडित ने कहा मैं जाके ढूंढूंगा, और यहाँ वहां ढूंढने नहीं गए, सीधे नंदनाचार्य के घर में गए, और वहां पे जो उनकी उनका मिलन है, जो वर्णन चैतन्य भागवत में वृंदावन दास ठाकुर कहते हैं, वो हमारे लिए अवर्णनीय है। लंबे समय तक उन्होंने आलिंगन किया, एक दूसरे से अपने आंखों के आंसू से डुबो दिया, बहुत ही आनंदित हो गए दोनों। और नित्यानंद प्रभु कहने लगे सारी दुनिया खोज खोज के अब तुमने पा लिया है, वृंदावन में भी मैं खोज रहा था कि कहाँ है तुम, कहाँ हो तुम, कहाँ हो तुम, अब आ गए, अब मैं तुम्हारे पास आ गया हूँ। तो चैतन्य महाप्रभु भी बहुत प्रसन्न हो गए, और उस दिन से नित्यानंद प्रभु भी इस हरिनाम संकीर्तन के आंदोलन में शामिल हो गए, और चैतन्य महाप्रभु का संग परिपूर्ण हो गया। वैसे भी परिपूर्ण था, लेकिन और परिपूर्ण हो गया नित्यानंद प्रभु के आने के बाद में। तो ऐसे अब सड़कों पे कीर्तन भी प्रारंभ करना हुआ, जगह जगह जाके भी कीर्तन करने लगे। वैसे चांद काजी की घटना जब हुई थी, जिसका उल्लेख हम अभी नहीं करेंगे, उस समय पहली बार सारे सड़कों में सब निकल पड़े सारे भक्त हरिनाम संकीर्तन करते हुए। तो एक बार ऐसे हुआ, क्योंकि चैतन्य महाप्रभु के मुख्य पार्षद और सहायक नित्यानंद प्रभु, अद्वैत आचार्य हरिदास ठाकुर ये सब थे, तो एक बार चैतन्य महाप्रभु ने हरिदास ठाकुर और नित्यानंद प्रभु को बुलाया। क्या कहा? सुनो सुनो नित्यानंद, सुनो हरिदास, सर्वत्र हमारा आज्ञा करो प्रकाश। अरे सुनो हरिदास ठाकुर इधर आओ, अरे सुनो नित्यानंद इधर आओ, सब जगह जाके मेरे आज्ञा का प्रकाश करना। तो मेरी आज्ञा क्या है? प्रति घरे घरे गिया करो ए भिक्षा, बोलो कृष्ण भजो कृष्ण करो कृष्ण शिक्षा। प्रति घरे गिया, प्रति घरे घरे गिया, तो हरे घर में जाना, घर में जाके भिक्षा मांगो उस घर के लोगों से। क्या भिक्षा मांगना है? बोलो कृष्ण, आप कृष्ण का नाम लीजिए, भज कृष्ण, कृष्ण का भजन कीजिए, उनकी सेवा कीजिए, करो कृष्ण शिक्षा, कृष्ण भगवान की शिक्षा को ग्रहण कीजिए, उसको समझिए। इस तरह से घर घर में जाके लोगों से निवेदन करना, भिक्षा मांगना, और प्रतिदिन शाम को मुझे आके बताना कि क्या समाचार है, कितने लोगों ने तुम्हारी बातों को स्वीकार कर ली, और जिन्होंने नहीं की तो मैं सुदर्शन चक्र का आह्वान करके उनकी हत्या करूंगा। वैसे तो नहीं करने वाले थे, लेकिन उस भाव में उन्होंने कहा। तो हरिदास ठाकुर और नित्यानंद प्रभु गए। तो जब वो कोई अच्छे घरों में जाते थे, जहां पुण्यवान लोग थे, श्रद्धालु लोग थे, तो वो उनके निवेदन को बहुत अच्छी तरह से स्वीकार करते थे। हाँ हाँ, आप बहुत अच्छी बात कहते हो, बोलो कृष्ण भजो कृष्ण करो कृष्ण शिक्षा, हम भी अवश्य करेंगे। आज से ही हम कृष्ण नाम संकीर्तन शुरू करेंगे घर में। कभी कभी हमारे भक्त भी जब जगह जगह जाते हैं प्रचार करने के लिए, तो कई लोग तुरंत ऐसे मान जाते हैं, हाँ हाँ आप सही कह रहे हैं, परंतु सब लोग ऐसे नहीं होते हैं, कई लोग नहीं मानते हैं। तो वहां नवद्वीप में भी ऐसे लोग हुआ करते थे जिन्होंने हरिदास ठाकुर और नित्यानंद प्रभु की बातें नहीं मानी। वो कहने को क्यों आए हो यहाँ पर?
वो एक पागल लड़के के सर में आके तुम दोनों भी पागल हो गए हो, और हरिदास ठाकुर की आयु काफी बढ़ गई थी, बूढ़े होकर भी उस लड़के के पीछे जा रहे हो, इस तरह से निंदा करते थे। फिर कोई लोग ऐसे निंदा करते थे, अरे हो सकता है ये लोग डाकू हैं, एक साधु का वेश पहन के आ रहे हैं ताकि हमारे घर में क्या खबर है, कौन रहते हैं, कितने लोग हैं, कब जाते आते हैं, सब खबर लेने के लिए आए हैं, बाद में फिर ये लोग चोरी करेंगे, इस तरह के अनाप शनाप सब लोग बोल रहे थे। लेकिन इन्होंने परवाह नहीं की। हरिदास ठाकुर नित्यानंद प्रभु चैतन्य महाप्रभु के आदेश का पालन करते करते हर जगह गए, और नित्यानंद प्रभु मजाक में ही हरिदास ठाकुर से कहने लगे कि देखो हमारे ये प्रभु है ना, महाप्रभु हैं, ब्राह्मण देखो, लेकिन कैसे राजा की तरह आदेश देते हैं, घर घर जाना, कृष्ण का उपदेश करना, मुझे आके शाम को खबर देना, जैसे कि बड़े राजा हो गए। तो वो आराम से बैठे, हम जाके हमें सुनना पड़ता, हमें सहन करना पड़ता, ये लोग कैसे हमको कष्ट देते हैं, बात नहीं मानते, हमको डाकू कह के बोल देते हैं। तो हरिदास ठाकुर हंसने लगे, उनको पता था कि क्या भाव इनका था। तो उस समय उन्होंने दो व्यक्तियों को वहां देखा, ये बहुत ही बड़े मोटे व्यक्ति थे, हृष्ट पुष्ट, बड़े ऊंचे थे, तगड़े थे, आंखें लाल लाल थी उनकी, और उनके हाथ में वो मादक द्रव्य शराब के जो पात्र थे, और वो शराब पी रहे थे और सारे शहर में उत्पात मचा रहे थे सड़कों पे। तो नित्यानंद प्रभु और हरिदास ठाकुर ने कई लोगों से पूछा, भाई ये दो है कौन? अरे नहीं जानते, इन दोनों का नाम है जगदानंद और माधवानंद, लेकिन संक्षेप में इनका नाम है जगाई और मधाई। वैसे उच्च कोटि के ब्राह्मण कुल के हैं ये दोनों, परंतु बुरे संग के कारण ऐसे सब पाप कार्यों में लगे हुए हैं, इसलिए ऐसा कोई पाप कार्य नहीं है जो कि इन्होंने नहीं किया है। शराब पीना, जुआ खेलना, बलात्कार करना, सब कुछ इन्होंने किया है। हाँ, बाद में हमें पता चलता है कि एक चीज, एक गुनाह उन्होंने नहीं किया था, वो क्या था? वैष्णव अपराध नहीं किया था। क्यों? वैष्णव से मिले ही नहीं थे तो अपराध करने का सवाल ही नहीं, क्योंकि कोई वैष्णव उनके पास ही नहीं जाता था, तो वैष्णव को कोई देखे नहीं तो अपराध क्या करेंगे। तो फिर जब उनको देखा, अच्छा ये लोग इतने पापी हैं, इतने पतित हो गए ये दोनों, तो नित्यानंद प्रभु हरिदास ठाकुर से कहने लगे, तो देखो हमें इनका उद्धार करना चाहिए, इनसे जाके हम कहेंगे कि भाई बोलो कृष्ण, भजो कृष्ण, करो कृष्ण शिक्षा बोलेंगे। तो हरिदास ठाकुर ने कहा, भाई पागल हो गए हो क्या, देखो ये लोग कितने खतरनाक आदमी हैं, जो भी पास में आता है उन पे हमला करते हैं, आक्रमण करते हैं, मारपीट करते हैं, गाली गलौज करते हैं, इतने सारे लोग नहीं पड़े हैं क्या सारे नवद्वीप में प्रचार करने के लिए, इनके पास ही क्यों जाना है, ये हम उनको प्रचार करने जाएंगे तो न जाने क्या कर देंगे, हमारे ऊपर आक्रमण करेंगे, और तुम तो जवान हो लेकिन मैं बूढ़ा हूं, भागना है तो मैं भी भाग भी नहीं सकूंगा ठीक से, तुम तो भाग के निकल जाओगे। तो फिर नित्यानंद प्रभु ने कहा, नहीं नहीं देखो यही है हमारे प्रभु श्री चैतन्य महाप्रभु का गौरव, यदि अभी आज भी चैतन्य महाप्रभु की निंदा कितने लोग कर रहे हैं, अब वो प्रकट हुए हैं इस जगत में सबका उद्धार करने के लिए, परंतु यदि लोगों ने इस तरह से उनकी निंदा की तो अपना कार्य संपन्न कैसे करेंगे, लोगों के मन में श्रद्धा होनी चाहिए महाप्रभु के प्रति, तो कैसे इस श्रद्धा को जागृत करना चाहिए हमें, यदि हमने इन दो दुष्ट लोगों को, पापी पतित लोगों को भक्त बनाया कृष्ण का, और अपने बुरे कामों से वो हट जाएंगे तो सारे समाज में लोग आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि ये चैतन्य महाप्रभु के कारण ऐसे हुआ, तो हमें भी महाप्रभु को स्वीकार करना चाहिए, तो चलो हम जाते हैं। फिर भी हरिदास ठाकुर तो इतने आतुर नहीं थे, गए साथ में,
और वहां गए और नित्यानंद प्रभु सीधे गए। अब महाप्रभु ने आदेश दिया था कि दोनों को साथ में जाना चाहिए। अब ये गए तो हरिदास ठाकुर को भी जाना था पीछे। तो जैसे वो गए तो नित्यानंद प्रभु ने जाके जगाई और मधाई से बात करना शुरू किया। दोनों बिल्कुल नशे में मग्न थे, उनको कुछ पता ही नहीं दिन है रात है क्या है। तो उन्होंने जाके कहा, रे देखो भाई हाँ, तुम जो भी कुछ कार्य कर रहे हो कोई बात नहीं, इतने पाप कर रहे हो कोई बात नहीं, लेकिन अभी से तुम कृष्ण का नाम लेना शुरू करो, बोलो कृष्ण, भजो कृष्ण, करो कृष्ण शिक्षा। तो दोनों को बड़ा गुस्सा आया, अरे तुम हमें उपदेश दे तो कृष्ण कृष्ण करके खबरदार यहाँ पे आए, और उनका पीछा करने लगे। अब भाग्य से ऐसे है हुआ कि क्योंकि ये दो जगाई और मदा इतने मोटे थे और नशे में थे, इसलिए इतनी तेज गति से नहीं भाग पाए। इसलिए हालांकि हरिदास ठाकुर थोड़े बूढ़े थे, ठीक से भाग नहीं पाते थे, फिर भी किसी न किसी तरह से वो बच गए। तो नित्यानंद प्रभु और हरिदास ठाकुर दोनों भाग रहे थे वहां से, क्योंकि लीला है। तो भागते भागते हरिदास ठाकुर ने कहा कि देखो तुम्हारी वजह से आज हमारी ये दशा है, ये लोग हमारा पीछा कर रहे हैं और पता नहीं कि आज हम बच पाएंगे कि नहीं। मुझे ऐसे संशय हो रहा है कि बहुत ही एक हिंसात्मक मृत्यु हमारी दोनों की होने वाली है आज इनके हाथों में। तो ऐसे मजाक करते करते वो जा गए वापस, और महाप्रभु के पास जाके हरिदास ठाकुर ने कहा, अरे किस पागल व्यक्ति के साथ हमने हमको जो आपने हमें जोड़ दिया है। तो महाप्रभु हंसने लगे। तो ऐसे प्रेम का संबंध था। और फिर बाद में नित्यानंद प्रभु के बारे में हरिदास ठाकुर अद्वैत आचार्य से कहने लगे, अरे देखो ये नित्यानंद प्रभु सचमुच अवधूत है। अवधूत कौन होते हैं? जो किसी चीज की परवाह नहीं करते, सामाजिक कोई नियम होते हैं परवाह नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि वो लोग आत्म साक्षात्कार में मग्न होते हैं। केवल कोई साधारण व्यक्ति समाज के नियमों का पालन नहीं करता उसे अवधूत नहीं कहते। जब कोई आत्म साक्षात्कारी व्यक्ति अपने ऊंचे साक्षात्कार के कारण जब ऐसे कर बैठता है तो ऐसे व्यक्ति को अवधूत कहते हैं। तो नित्यानंद प्रभु भी ऐसे अवधूत थे। जब वो नवद्वीप में आए थे और भक्तों के संग में मिले तो बाकी नवद्वीप के लोग जान ही नहीं पाए कि ये कौन है, कहां से आया है, इसका नाम भी क्या है, ये कहता है नित्यानंद, लेकिन वो उनको अवधूत कह के बुलाते थे। अरे अवधूत आए हैं, अवधूत गए हैं। किस तरह के वो वस्त्र पहनते थे, कभी अच्छे अच्छे वस्त्र पहनते थे, आभूषण आदि भी पहनते थे, कभी फटे हुए वस्त्र पहनते थे। ये कौन है, ब्रह्मचारी है, गृहस्थ है, सन्यासी है, कुछ समझ में नहीं आ रहा हमको। इस तरह से सब लोग सोचते थे नित्यानंद प्रभु के बारे में। तो अब हरिदास ठाकुर कहने लगे, ये अवधूत के पास अब आ गए, अब मैं क्या बताऊं अद्वैत आचार्य आपको, क्योंकि दोनों मित्र थे ना। तो गुह्यम आख्याति पृच्छति, तो अपने हृदय की बात खोल के बोल रहे थे। मैं इस दिशा में जाता हूं तो ये बिल्कुल उल्टी दिशा में जाते हैं। कभी कभी नदी के तट में वो कूद पड़ते हैं, मगरमच्छ को पकड़ लेते हैं, और मैं नदी के तट में खड़े होकर बहुत चिल्लाता हूँ कि अरे अरे क्या कर रहे हो, वो मेरी बात सुनता नहीं है, और ऐसे एक शव की तरह पानी के ऊपर तैरते हुए चले जाता है। कभी कोई लड़का यदि मिला बच्चा, उसको लाठी लेके धमकी देता है, फिर उसके जो माता पिता है झगड़ने आते हैं, वो मैं वहां रहता हूं तो मुझे पकड़ लेते हैं। और कभी कभी ये गाय को देखता है तो गाय का दोहन करके दूध पी लेता है, जो दूध वाले हैं वो ग्वाले हैं, वो मेरे साथ झगड़ने आते हैं, ये भाग जाता है। देखो मैं क्या करूं। तो अद्वैत आचार्य खूब हंसने लगे, आप दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी है। तो खैर अब ये घटना हुई आज की। तो फिर अगले दिन फिर से वो गए जगह मधा के पास। हरिदास ठाकुर को नहीं जाना था, फिर भी नित्यानंद प्रभु कहे हम जाएंगे। तो इस बार गए
तो फिर से उनको उपदेश देने लगे। इस बार दूर से देखा कि आ रहे, अरे तुम आ गए, कृष्ण कृष्ण कह के आ गए। तो मधाई के पास एक मिट्टी का मटका था जिसमें वो शराब पी रहा था, तो वो लिया और फेंक दिया नित्यानंद प्रभु की ओर, और नित्यानंद प्रभु के कपाल में वो लग गया और उनके कपाल से खून बहने लगा। तो वहां थोड़े जो लोग थे वो बहुत चिंतित हो गए, करी जब चले जाओ यहाँ से, बहुत खतरा है, हमने बताया था ना यहाँ मत रहना। जब पिछले दिन वो ऐसे भाग रहे थे तो थोड़े जो पुण्यवान लोग थे वो शोक कर रहे थे कि अरे बेचारे ये दो कितने अच्छे भक्त हैं भगवान के, देखो कितना कष्ट हुआ है। और जो नास्तिक लोग थे वो बोल रहे थे देखो अच्छा हुआ, अब इनको सबक मिल गया अच्छा खासा। तो आज थोड़े जो अच्छे लोग थे वहां, उन्होंने जाके चैतन्य महाप्रभु को खबर दी, चैतन्य महाप्रभु आग बबूले हो गए, उनकी आंख लाल लाल हो गए और सीधे भागते हुए वहां पर आए और सुदर्शन चक्र का आह्वान किया। और बधाई का वध करने वाले थे कि उस समय नित्यानंद प्रभु उनके चरणों में पड़े और कहने लगे कि ऐसे मत कीजिए, आपके कलयुग में अवतार लेने का कारण ऐसे राक्षसी प्रवृत्ति के लोगों के शरीर को नष्ट करना नहीं है। यदि ऐसे होता तो आपको कलयुग में सबको मार डालना चाहिए था, कलयुग में सभी लोग पापी हैं आजकल। आपके अवतार का उद्देश्य है कि लोगों के हृदय के भीतर जो असुरी प्रवृत्ति है उसको नष्ट करना, तो कृपया आप ये सुदर्शन चक्र मत उठाइए, आपके लिए आगे चल के बहुत और सेवा करनी है आपको। तो फिर वो चैतन्य महाप्रभु थोड़े शांत हो गए, उधर जगह की ओर भी गए तो नित्यानंद प्रभु ने कहा नहीं नहीं, ये जगह जो है, जब उसने देखा कि मधाई मेरी ओर आक्रमण कर रहा था तो जगह ने उनको रोका, अरे अरे क्या कर रहे हो, ये लोग तो साधु लोग हैं भगवान के भक्त हैं, ऐसे नहीं करना चाहिए, उन्होंने तो कोई नुकसान नहीं किया है हमारा। तो चैतन्य महाप्रभु बहुत प्रसन्न हुए इस बात को सुनकर, और जगाई आया वहां और चैतन्य महाप्रभु के चरणों में गिर पड़ा, क्षमा याचना की और महाप्रभु ने उसे उठाया और आलिंगन किया और जगाई हरे कृष्ण महामंत्र का उच्चारण बहुत ही प्रेम से बोलने लगा, करने लगा। उधर मधाई देख रहा था तो मधाई के हृदय में भी थोड़ा परिवर्तन हुआ, तो मधाई ने कहा कि अरे केवल मेरे भाई को ऐसे भाग्य मिलेगा, मुझे नहीं मिलेगा। तो वो भी आए महाप्रभु के पास, तो महाप्रभु ने कहा नहीं, मैं तुम्हें पास में नहीं ले सकता क्योंकि तुमने बहुत बड़ा अपराध किया है, जब तक नित्यानंद प्रभु तुम्हें क्षमा नहीं करते तब तक ये कृपा तुम्हें नहीं मिल सकती। तो फिर नित्यानंद प्रभु के पास गए मधाई, नित्यानंद प्रभु तो बहुत कृपालु है, मधाई को उठाया आलिंगन किया और कहा जो हो गया सो हो गया, अभी तुम महाप्रभु के शरण में जाओ। नित्यानंद प्रभु ने जब क्षमा की तो चैतन्य महाप्रभु ने भी क्षमा कर दी, तो नित्यानंद प्रभु की कृपा के बिना महाप्रभु की कृपा नहीं मिल सकती है, ये सबक सीखने लायक है हमारे लिए। और फिर महाप्रभु ने उनको आदेश दिया दोनों को कि आज के बाद जितने भी पाप तुम कर रहे थे वो सब छोड़ देने चाहिए और केवल कृष्ण का नाम लेना चाहिए और सबके सेवक बन के रहना चाहिए, हम प्रायश्चित क्या करें, जगाई मधाई ने कहा। तो महाप्रभु ने कहा कि आज तक जो भी पाप किए वो बंद करना, नाम संकीर्तन सतत करते रहना और गंगा के तट में बैठ के जितने भी लोग स्नान करने आते हैं गंगा में उनकी सेवा करना। और जगाई और मधाई ने ऐसे ही किया और वहां पे एक सुंदर घाट भी बनाया और आज भी वो घाट है वहां, जिसका नाम है मधाई घाट। तो दोनों जगाई और मधाई
भगवान के कृष्ण के शुद्ध भक्त बन गए और वो भी महाप्रभु के पार्षदों में से एक जाने जाने लगे। तो ऐसे अद्भुत परिवर्तन और कृपा ये हुई नित्यानंद प्रभु की वजह से। तो ऐसे बहुत सारी लीलाएं हैं जिनमें हम देख सकते हैं कि नित्यानंद प्रभु कितने कृपालु हैं। नित्यानंद प्रभु आदि गुरु हैं। आज सुबह हम यहाँ पर चर्चा कर रहे थे कि जो गुरु परंपरा है वो नित्यानंद प्रभु की प्रतिनिधि है। तो नित्यानंद प्रभु के पास सीधा पहुंचना हमारे लिए मुश्किल है, परंतु यदि हम गुरु को प्रसन्न करें तो गुरु परंपरा से होते हुए वही सेवा वो नित्यानंद प्रभु तक पहुंचती है। तो नित्यानंद प्रभु के प्रतिनिधि हैं गुरु, इसलिए जब गुरु के आदेशों का पालन करते हैं, गुरु की सेवा करते हैं, तो फिर नित्यानंद प्रभु प्रसन्न होते हैं। गुरु की कृपा से फिर नित्यानंद प्रभु की कृपा मिलती है, जिनकी कृपा से महाप्रभु की कृपा मिलती है, जिनकी कृपा से राधा कृष्ण की कृपा मिलती है, फिर वृंदावन का वास हमें प्राप्त हो सकता है, हम अधिकारी व्यक्ति बन जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे नित्यानंद प्रभु का बहुत महत्व है। नित्यानंद प्रभु क्योंकि बलराम है उनको राम भी कहते हैं, इसलिए नित्यानंद राम भी कहते हैं उनको। तो नित्यानंद प्रभु के आविर्भाव दिवस पर आज हमें उनके चरण कमलों में प्रार्थना करनी चाहिए कि हम सुदृढ़ रूप से कृष्ण भक्ति कर सके। और प्रेमानंदे हरे कृष्णा।